दोस्तों बीएसएनएल के नेटवर्क जिसके पास आ रहे हैं उनके मजे आ चुके हैं, क्योंकि इतना सस्ता प्लान आज तक बीएसएनएल ने क्या किसी और ने भी नहीं दिया होगा, जो कि 2399 रुपये का प्रीपेड प्लान है, जो कि 2 GB डेटा आपको डेली देगा, अनलिमिटेड कॉलिंग रहेगी और 100 SMS पर डे के मिलेंगे, जिसमें से शायद हम 1-2 भी नहीं करते हैं। लेकिन इस प्लान की खासियत ये है कि 1 साल से ज़्यादा का है, यानी कि 395 दिन की इसकी वैलिडिटी है। तो भैया तब तक आप इंजॉय कर सकते हो। हालांकि बीएसएनएल के पास में एक और ईयरली प्लान है जो कि 365 दिन का है, जो कि 2999 रुपये का आता है, जिसके अंदर 3 GB डेटा पर डे का मिलता है। लेकिन अगर वैल्यू फॉर मनी का देखोगे तो भैया 2399 वाला जो प्रीपेड प्लान इन्होंने निकाला है उसके आसे पास कोई नहीं टिकता अगर इनके नेटवर्क सही से आ जाए। दोस्तों इंडियन आर्मी प्लान कर रही है कुछ रिमोट बैटलफील्ड्स को टूरिस्टों के लिए भी खोल देने के लिए, कि भैया उनको भी दिखाया जाए कि इंडियन आर्मी ने यहाँ पर किस तरीके से फाइट लड़ी थी किसी वक्त में, चाहे वो 1947 का वक्त हो, 1962 हो जिसके अंदर हम चाइना से हार गए थे, 1965 हो, 1971 हो, 1999 हो, मतलब जितनी भी पाकिस्तान से लड़ी वो तो खैर सारी ही जीती है। लेकिन हाँ, चाइना से 1962 में, क्योंकि उस वक्त में हमारी आर्मी डिप्लॉय नहीं थी तो वो हार गए थे। तो उस तरीके की सारी सिचुएशन को इंडियन आर्मी ही आपको एक्सप्लेन करेगी वहां पर ले जाके। एक तरीके से ये समझ लो कि इंडियन आर्मी आपकी गाइड बनेगी, वो आपको सियाचिन, कारगिल, गलवान वैली, इस तरीके की कई सारी जगहों को सिलेक्ट किया जा रहा है, जहां पर 48 लोकेशन को सिलेक्ट किया गया है कि ये सेफ रहेंगी, इससे मिलिट्री को कुछ दिक्कत भी नहीं होगी। अगर मतलब लगता है कि जिनको भी वहाँ पर लेके जाएगा उनको ऐसे अप्रूव किया जाएगा जैसा यूएस अप्रूव करता है ना वीज़ा देने के लिए, वैसे अप्रूवल मिलेगा इंडियन आर्मी से, तब आप वहाँ पर जा सकते हो। तो टोटल 48 लोकेशन है, जिसमें से कुछ 16,000 फीट की हो सकती है, 18,000 फीट की हो सकती है, जिसके अंदर आपका मेडिकल भी किया जाएगा, देखा जाएगा कि भैया आप चल पाओगे या नहीं चल पाओगे, और फिर वहाँ पर जाके आप फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस ले सकते हो कि इंडियन आर्मी ने कब, कैसे और किस तरीके से यहाँ पर जंग लड़ी थी। दोस्तों चाइना के ऊपर स्वीडन, फिनलैंड, जर्मनी की अथॉरिटी ने इन्वेस्टिगेशन बिठा दी है, क्योंकि बताया ये जा रहा है कि इन्होंने 2 अंडर सी केबल डिस्ट्रॉय कर दिए हैं अपनी एक शिप से, जिसका एंकर इन्होंने नीचे गिरा रखा था और उसको खचेड़ते हुए करीबन 160 किलोमीटर दूर तक लेके गए थे। और उसकी वजह से जो अंडर सी केबल था जो स्वीडन को फिनलैंड से कनेक्ट करता था, एक केबल वो था, और उसके बाद में फिनलैंड से जो जर्मनी को कनेक्ट करता था वो दूसरा केबल था। तो ये 2 केबल इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिए, जिसके बाद में स्वीडन ने इनसे रिक्वेस्ट करी कि भैया हमारी इन्वेस्टिगेशन के अंदर तुम्हें भी शामिल होना पड़ेगा। तो फिलहाल के लिए चाइना ने तो डिनाई किया है कि नहीं नहीं ये हमारी शिप से नहीं हुआ है, लेकिन जो मल्टीपल वेसल्स उस वक्त में उस जगह पर घूम रही थी, इंक्लूडिंग डेनमार्क नेवी, उन्होंने बताया कि इस जगह से 17-18 नवंबर के करीब में चाइनीज शिप निकली थी और उनका एंकर शायद डाउन था, जिसकी वजह से उन्होंने इन सी केबल को डिस्ट्रॉय कर दिया है 3 देशों की, जिसके ऊपर अब इन्वेस्टिगेशन हो रही है। लेकिन चाइना इसमें पार्टिसिपेट करेगा नहीं करेगा वो बात अलग है। दोस्तों अंडमान निकोबार आइलैंड के समुद्री इलाके से एक स्मगलर की शिप मिली है, जो कि लकड़ी की बनी हुई थी, लेकिन काफी ज्यादा एडवांस इनके पास में नेविगेशन सिस्टम था, और वो था एलोन मस्क की वजह से। दरअसल एलोन मस्क का सपोर्ट इनको कुछ इस तरीके से मिल रहा था कि इनके पास से स्टारलिंक का इंटरनेट मिला है, वो भी हाई स्पीड का, और ये स्मगलिंग कर रहे थे मैथ की, जो कि 6,000 किलो इनके पास था, जो होता है करीबन 36,000 करोड़ रुपए का। अब ये कहाँ ले जा रहे थे वो एग्जैक्टली मालूम नहीं है, लेकिन ये स्मगलर म्यांमार के थे और अंडमान निकोबार के आसपास से ये पकड़े गए हैं। ये मल्टीपल नेशंस का सिम कार्ड कैरी कर रहे थे और इनके पास में कई मोबाइल भी था और म्यांमार का कैश भी था और हाई स्पीड इंटरनेट भी था, जिससे कि ये खुद को नेविगेट कर रहे थे। अब देखो म्यांमार के पास में स्टारलिंक नहीं है, इंडिया के पास में स्टारलिंक नहीं है, लेकिन थाईलैंड, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया, इनके पास में शायद स्टारलिंक है, जिसकी वजह से अब ये डिटेल चेक की जाएगी कि कहाँ से इस स्टारलिंक इंटरनेट को परचेज किया गया था और कौन इसका सब्सक्रिप्शन भर रहा है। शायद उससे इन स्मगलर का रैकेट पकड़ा जा सके जो इतना ज़्यादा ड्रग्स लेकर जा रहे थे। दोस्तों पिछले कई महीनों से हमने ये देखा है कि ट्राई ये कोशिश कर रहा था कि स्पैम कॉल्स को रोका जा सके, स्पैम मैसेजेस को रोका जा सके, जिसकी वजह से वो रजिस्टर करवा रहा था बैंक्स को, ई कॉमर्स वेबसाइट को और तरह तरह की कंपनियों को जो कि इस तरीके का काम करती हैं कि जिनको OTP वगैरह भेजना होता है और बाकी के मतलब SMS वगैरह वो भेजती है, लेकिन स्पैम मैसेज किसी के पास ना जाए, तो उसके लिए ये सारा रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस चल रहा था। तो यहाँ पर एक न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल होती है और कई बार ये सुनने को मिला है कि 1 सितंबर से ऐसा होगा, 1 अक्टूबर से, 1 नवंबर से, 1 दिसंबर का भी आने लगा। एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो गई जिसमें ये बताया जा रहा था कि भैया
1 दिसंबर के बाद में आपको OTP काफ़ी ज़्यादा डिले होते हुए दिखेंगे। तो भैया PIB की एक रिपोर्ट के अंदर ये बताया जा रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई डिले विले का चक्कर नहीं है, सब कुछ सही रहेगा आपके लिए, जैसा चल रहा था वैसे ही चलेगा और जो प्रोसीजर है वो ट्राई कर लेगा अपने आप। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने वो लॉ पास कर दिया है जिसके बारे में हमने कुछ हफ्तों पहले बात करी थी कि 16 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए वो सोशल मीडिया बैन कर देगा। तो उन्होंने ऐसा कर दिया। इसके अंदर चाहे इंस्टाग्राम हो, टिकटॉक हो, फेसबुक हो, स्नैपचैट हो, रेडिट हो, एक्स को या फिर और कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, उन सभी के अंदर बैन कर दिया है बच्चों को। और अगर कोई प्लेटफॉर्म ऐसा करता हुआ पकड़ा जाता है कि वो किसी बच्चे को एक्सेस करने देता है अपना प्लेटफॉर्म, तो वहाँ पर उस सोशल मीडिया के ऊपर $32 मिलियन का फाइन लगाया जाएगा। तो अब वहाँ पर एक रूल बन चुका है और ये पहली दुनिया की ऐसी कंट्री है जिन्होंने बच्चों के लिए सोशल मीडिया को पूरी तरीके से बैन ही कर दिया है। दोस्तों, कुछ आईफोन यूजर्स का ये कहना है कि उनके आईफोन से मिस्टीरियस साउंड आ रहा है iOS 18 की अपडेट करने के बाद में। उनको ये साउंड कुछ एम्बिएंट नॉइज जैसा लग रहा है, जैसे कि कोई वेयर हाउस का एम्बिएंट नॉइज है और वहां पर बैकग्राउंड में कुछ बातें चल रही हैं। अब यूजर को ये मालूम नहीं चल रहा कि उसका माइक्रोफोन यूज हो रहा है या फिर क्या यूज हो रहा है। दरअसल होता है क्या है कि जब आपके फोन का माइक्रोफोन या फिर कैमरा यूज होता है तो 2 लाइटें जलती हैं, मतलब एक हरी होती है, एक येलोइश होती है। तो मतलब उससे पता लग जाता है कि भाई हाँ, हमारा ये चीज़ यूज़ हो रही है। लेकिन इसके अंदर कोई भी लाइट नहीं जल रही, जिसकी वजह से यूज़र को मालूम नहीं कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, लेकिन नॉइज़ आ रही है फ़ोन में से और कोई एप्लीकेशन चल भी नहीं रही। तो यहाँ पर कुछ प्राइवेसी इशू लग रहे हैं कुछ आईफोन यूज़र को, लेकिन फ़िलहाल के लिए एप्पल ने इसके बारे में अभी तक कुछ भी नहीं बताया कि ये इसकी वजह से हो रहा है या किसी और चीज़ की वजह से हो रहा है।